सब्सक्राइब करें पाकिस्तान रिएक्शन को और दबाएं बेल आइकन ताकि आप देख सकें मोहसिन गौहर की वीडियोस सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ मोहसिन गौहर एंड दिस इज़ हामिद गौहर। वेलकम बैक टू आवर चैनल पाकिस्तान रिएक्शंस। दोस्तों, आज की जो वीडियो हम आपके लिए लेके आए हैं उसका टाइटल है पाकिस्तान वर्सेस इंडिया रेलवेज़ कंपैरिजन 2019। आज की वीडियो में हम रेलवे में देखेंगे क्या क्या सिमिलैरिटीज़ और क्या क्या डिफरेंसेस हैं। तो आइए ज़्यादा देर न करते हुए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो 1 2 3 here we go. Mr. Kamran. Pakistan, India. तूफान लेके आ रही है 150 किलोमीटर पर आवर। पाकिस्तान फास्टेस्ट ट्रेन फाउंडेड 13 मई 1861, पार्टीशन से पहले की बनी हुई। रेल डाको कार्गो पार्सल कैटरिंग। इलेक्ट्रिक ट्रेन अभी नहीं है। रेवेन्यू 40 बिलियन, नेट इनकम 40.7 बिलियन, 75,200 इकोनॉमी क्लास। एसी लोअर। बिजनेस क्लास। बिजनेस क्लास ठीक लग रही है। और इस लाइन मेट्रो ट्रेन, ये लाहौर में एक छोटा सा प्रोजेक्ट है 27 किलोमीटर का। लाहौर इंडिया। वीडियो आज ही मेरी एक है गातीमान एक्सप्रेस, इंडिया फास्टेस्ट ट्रेन। स्पीड है 160 किलोमीटर पर आवर। उधर 150 इधर 160 है। 8 मई 1845। इधर सर्विसेज ज़्यादा है, ट्रेड सर्विसेज, टूरिज्म सर्विसेज, पार्किंग लॉट प्लेशन। रेवेन्यू बिलियन में है, काफ़ी ज़्यादा। नेट इनकम थोड़ी सेम ही लग रही है। टोटल ट्रैक ह्यूज डिफरेंस 1,22,000 किलोमीटर, ह्यूज डिफरेंस। एम्प्लॉयज़ भी ज़्यादा है। इलेक्ट्रिफिकेशन यानी कि इलेक्ट्रिक ट्रेन 25,000 किलोमीटर्स। स्लीपर क्लास यानी कि आप सोते हुए जाएंगे, स्लीपर क्लास। बिजनेस क्लास।
वाओ, द गोल्डन चैरियट। इंडिया मेट्रो ट्रेन 670 किलोमीटर की मेट्रो लाइन है। एटी किलोमीटर पर आवर। मेट्रो ट्रेन इतनी स्पीड पर चलती है, 80 से 100 या 120। पैसेंजर भी ज़्यादा है। जी तो दोस्तों देखिए हमने आज की वीडियो, और इंडियन रेलवेज़ और पाकिस्तान रेलवेज़ में सिमिलैरिटीज़ बहुत कम दिखाई दी मुझे, हैं लेकिन बहुत कम है, और डिफरेंसेस ज़्यादा हैं। सिमिलैरिटीज़ वहाँ पर दिखाई दी जो रेलवे का डिज़ाइन है ना, वो थोड़ा बहुत मिलता जुलता है, लेकिन जो बाद में जो इलेक्ट्रिक ट्रेन आई उनका डिज़ाइन मुख्तलिफ है और काफ़ी अच्छा लुक था। और बुलेट ट्रेन अभी दोनों मुल्कों के पास नहीं है। दोनों मुल्क बुलेट ट्रेन के बारे में सोच रहे हैं कि पाकिस्तान में मुझे उम्मीद है कि 5 साल बाद बुलेट ट्रेन लॉन्च हो जाएगी, पूरी उम्मीद है हमें। और इंडिया भी बुलेट ट्रेन जापान से लॉन्च करवाने का सोच रहा है, या फिर प्रोजेक्ट चल रहा है उनका। और टॉप 10 प्रोजेक्ट्स में भी देखा था वीडियो में कि हमने बुलेट ट्रेन देखी थी, उसका प्रोजेक्ट मुंबई से लेकर प्यूने सिटीज़ तक जो आपका प्रोजेक्ट चल रहा है वो देखा हमने। और ट्रेन जो है ना, टू बी ऑनेस्ट, डिज़ाइन के मामले में और जो है ना लग्जरियस ट्रेन जो है ना जो मैंने देखी वो इंडिया की बेहतर है, दिखाई दे रहा था। और दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, और मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। और हमारे दूसरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। वो चैनल हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स के लिए, आप उससे हेल्थ और ब्यूटी टिप्स ले सकेंगे, हेल्थ के मतलब टिप्स ले सकेंगे। उस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, और इस वीडियो के ओरिजिनल क्रिएटर को ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा।